हेलो फ्रेंड्स, ये है टाटा इंडिका विस्टा। फ्रेंड्स, ये जो गाड़ी में टाइमिंग चेन रिप्लेस करने वाला हूँ। जिससे आप स्टार्ट करते हैं टाइमिंग चेन का नॉइस आ रहा है, इसीलिए जो हम इसका जो टाइमिंग चेन रिप्लेस करेंगे, क्या क्या खोलना है आपको प्रोसेस बता लेंगे हमको। पहले गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखा दूँगा। फ्रेंड्स, आप सुन सकते हैं इसकी जो नॉइस है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जो इसकी जो इंजन टाइमिंग है लॉक किया हूँ। देख सकते हैं क्रैंक की टाइमिंग अलग की तरह मैंने लॉक किया हूँ। क्रैंक की टाइमिंग, कैम की टाइमिंग को देख सकते हैं कि स्पेशल टूल होता है, इससे मैंने लॉक किया हूँ दोनों साइड। जो नेक्स्ट टाइम क्या करेंगे तो इसकी जो बेल्ट है अल्टरनेटिव बेल्ट, क्रैंक पुल्ली, इसके बोल्ट को लूज़ कर लिया हूँ पहले ही। देख सकते होंगे इसकी स्पेशल बिट आएगी। अभी देख सकते हैं ऐसी इसकी एक बिट आएगी। देख सकते हैं इसका जो थ्रेड है उल्टा थ्रेड आएगा, जब टाइट करेंगे आपको लूज़ हो जाएगी ये। ऐसे में इसको उल्टा थ्रेड आएगा। टाटा मानसर है, देखें शिफ्ट टाटा मानसर है, सब सेम है। इसकी पुल्ली रुपये के लिए नेक्स्ट जो वाटर पंप है, वाटर पंप को रिप्लेस करना होगा, बाहर निकालना होगा मेरे को। टेंशन देख सकते हैं साइलेंसर को भी रिमूव कर चुका हूँ यहाँ से। इसकी ब्रैकेट है, ब्रैकेट शायद डैमेज होकर कट है पहले से ही। और एक पीस है इसको खोलना होगा। उसके बाद जो क्रैंक से बाहर निकालना होगा। ऑयल पहले ही डाउन कर लिया हूँ मैं। देख सकते हैं इसके टेंशनर को आपको बाहर निकालना होगा। सारे टेंशनर को बाहर निकाल के जो इंजन को सपोर्ट देके जो इंजन की माउंटिंग का है, इंजन की माउंटिंग निकाल के जो सारे हैं टाइमिंग कवर के बोल्ट टेंसर्स के आते हैं, सारे बोल्ट खोलना होगा। नेक्स्ट फर्स्ट जो है हमें जो क्रैंक से निकालेंगे। इसकी ब्रैकेट खोलेंगे और एक ब्रैकेट जो कटी हुई है इसे मैं मेन आपको पार्ट है वो दिखाता हूँ। वीडियो पूरा बताऊँगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। जो नेक्स्ट टाइम क्या करेंगे, इन सारी फिटिंग खोलेंगे, वाटर पंप खोलेंगे, टेंशनर खोलेंगे, इंजन को बीडिंग सपोर्ट है, इंजन बीडिंग निकालेंगे, टाइमिंग को निकालेंगे, क्रैंक्स निकालेंगे। एक वीडियो में दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसकी जो इंजन की बीडिंग होती है, बीडिंग को बाहर निकाल चुका हूँ। इसकी जो ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट को रिमूव करना होगा। देख सकते हैं 15 नंबर के 3 बोल्ट आते हैं इसके, एक और नीचे एक आता है, और एक टेंशनर में एक 8 mm का अलग की बोल्ट है। ये एक इस वाले बोल्ट को आप खोलना होगा। ये टेंशनर बाहर निकाल लेना होगा। ऑटो टेंशनर इसका जो है हाइड्रोलिक से टेंशनर होता है, ये अलग की का बोल्ट है, खोलना होगा आपको। देख सकते हैं वाटर पंप को रिप्लेस कर चुका हूँ। देख सकते हैं वाटर पंप रिप्लेस कर चुका हूँ, क्रैंक इसको भी रिमूव कर चुका हूँ। नेक्स्ट है टाइमिंग कवर के बोल्ट खोल के, टेंशनर बोल्ट का बोल्ट खोल के सारे बोल्ट को भी निकालना होगा। ये ब्रैकेट को रिमूव करूँगा। 15 नंबर के बोल्ट आता है इसको तीनों। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं टाइमिंग कवर को बाहर निकाल चुका हूँ मैं। पर देख सकते होंगे इसका जो टेंशनर है कितना बाहर आया हुआ है और कितना प्ले है। ये पूरा हाथ से ही फिरा है टेंशनर। चेन में जितना प्ले होता जाएगा ये टेंशनर उतना बाहर आता जाएगा। देख सकते हैं कितना प्ले आया है चेन में। जितना चेन में प्ले आता जाएगा टेंशनर उतना बाहर आता जाएगा। वैसे ही आपको नॉइस आता रहेगा स्टार्ट होते पे। टेंशनर पूरा चलेगा है। 18 नंबर का बोल्ट है, बोल्ट को खोल के डिफरेंट यूनिट है निकाल लेंगे हम। चेन गाइड सब निकालेंगे बाहर। टेंशनर है, टेंशनर के 2 बोल्ट खोल के टेंशनर बाहर निकालेंगे। तो नेक्स्ट नया रिप्लेस करेंगे टाइमिंग चेन गियर पुल्ली से।
फ्रेंड्स जब देख सकते हैं पुराना आइटम जो पूरा निकाल चुका हूँ, टेम चेन गाइड के लिए सब देख सकते हैं। न्यू मंगा चुका हूँ मैं, चेन देख सकते हैं, सारा चेन गाइड है, दोनों चेन है, टेंशन है, हाइड्रोलिक टेंशन होता है इसमें, 2 गाइड चेन, तो जो 2 गियर होते हैं, ये 2 गियर में चेंज करना, तो जो व्हील होते हैं देख सकते हैं, इसको भी रिप्लेस करना पड़ेगा, तो इसमें प्ले ऐड करता है पुराने में, फिर इसको भी रिप्लेस करना पड़ेगा। नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे, अच्छे से क्लीन कर लेंगे, क्लीन करके नेक्स्ट जो है नई चेन गियर पुली सब इंस्टॉल करके टेंशन सब इंस्टॉल कर देंगे। पहले आपको जो अच्छे से क्लीन कर लेना होगा, यहाँ पर इंस्टॉल करके नेक्स्ट जो चेन है इंस्टॉल कर दूँगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारे फिटिंग कर चुका हूँ, इसकी टेंशन है, चेन सब बिठा चुका हूँ। यहाँ पर देख सकते होंगे न्यू चेन, न्यू गाइड, सब दोनों गाइड नहीं, टेंशन और हाइड्रोलिक दोनों गियर को चेंज किया हूँ इसको, ये वाली देख सकते हैं आप, दोनों को चेंज कर चुका हूँ। देख सकते हैं अभी भी मैंने टेंशन खींचा नहीं, कितना टाइट है, जैसे टेंशन हाइड्रोलिक खींचूंगा ऑटोमेटिक टाइट हो जाएगा। बोल्ट को भी अच्छे से लॉक कर लेना है। देख सकते होंगे आप, ऑटोमेटिक फुल टाइट हो चुका है। 6 mm का लंकी का बोल्ट है इस चेन गाइड को। नेक्स्ट 18 नंबर का बोल्ट लॉक करके जो टेमिंग कवर है इंस्टॉल कर देंगे। मेन आपको ये बोल्ट है, बोल्ट लॉक करना होगा। 10 साइज़ के दोनों बोल्ट, 10 साइज़ के ये चेन के 2 गाइड के बोल्ट, ये 2 बोल्ट टाइट करके जो नेक्स्ट ये बोल्ट भी टाइट कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं टेमिंग कवर को इंस्टॉल कर चुका हूँ मैं। 10 साइज़ के बोल्ट सारे डाल के, वाटर पंप है, वाटर पंप को भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो नेक्स्ट में हम की ब्रैकेट आएगी, ब्रैकेट पुल्ली टेंशन देख सकते हैं कि इसका जो हेडर टेंशन है आपका मेन, आपको ये स्लॉट देखे वहाँ पे देख सकते हैं, इस स्लॉट में वो स्लॉट डाल के यहाँ पे थर्ड है बोल्ट चढ़ाना होगा आपको। ऐसे कि ये बिल्डिंग के बोल्ट्स, यहाँ पे एक टेंशनर के साथ ही बोल्ट आएगा बिल्डिंग के ब्रैकेट में, देख सकते हैं। यहाँ का बेडिंग ब्रैकेट से इंस्टॉल कर दूँगा अभी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि सारी कंप्लीट फिटिंग कर चुका हूँ। एक बेल्ट भाना बाकी है और क्रैंक की पुल्ली एक भाना बाकी है। इंजन की मोटिंग सारे बोल्ट सब इंस्टॉल कर चुका हूँ, देख सकते हैं। पुल्ली भाना हुआ, क्रैंक की डाल के बेल्ट डालूँगा। देख सकते क्रैंक के सब इंस्टॉल हो चुका है, क्रैंक के साइलेंसर सब। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि क्रैंक की टाइमिंग को मैंने लाइक किया हूँ, लंग के डाल के। फिर से आप देख सकते हैं गियर बॉक्स में एक स्लॉट दिखेगा लंकी बैठने के लिए। तो मेरा हाथ नहीं जा रहा, शायद नहीं दिख रहा, तो देख सकते हैं कि कैमरे में जो गियर बॉक्स में एक स्लॉट दिखेगा, उस स्लॉट में जाके लंकी लॉक होगी। अभी जो आपको कैम लॉक होगा, आपको कैम को दिखा देता हूँ। ऐसा एक टूल होता है, इसको बनाए कैम में देख सकते हैं। देख सकते हैं कि आपको एक स्लॉट दिखेगा, कटिंग है, वो कटिंग में जाके जो है कैम में लॉक हो जाएगा, बोल्ट डालेंगे तो हम दोनों साइड को भी वैसे ही देख सकते होंगे। मिरर में आप बैक साइड भी देख सकते होंगे, तो दोनों में जाके स्लॉट हो जाएगा। जब टेमिंग आप खड़ा देंगे, एक राउंड आपको इंजन है घुमा के चक्कर लेना होगा।
फ्रंट का जो मार्क दिख रहे हैं ये जो है कैम को लॉक कर देगा। ये जो थर्ड है इसमें जाके जो बोल्ट होते हैं खोल के दोनों कैम का टाइमिंग, क्रैंक का टाइमिंग, क्रैंक में सिर्फ एक होल आएगा, लंकी में से आप लॉक कर सकते होंगे 6 mm डाल के। जो नेक्स्ट है इतनी फिटिंग मैं पूरी कर दूंगा। ये सब कॉमन रॉयल है, रैकेट इंस्टॉल कर दूंगा। इंस्टॉल करके जो गाड़ी फाइनल है, फाइनल आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा गाड़ी। बेल्ट डालना, कॉमन रॉयल रेलिंग सब बढ़ा के जो नेक्स्ट है वो कूलेंट डाल के स्टार्ट करेंगे गाड़ी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते होंगे कंप्लीट फिटिंग कर चुका हूँ उसका हेयर फिल्टर, जो फ्यूल, जो डीजल है। और आपको हेयर आउट करना होगा 14 नंबर के, बोलिए इंजेक्शन ऑन करेंगे तो जो डीजल है ऑटोमेटिक आ जाएगा, हेयर आपका निकल जाएगा उसमें। तो गाड़ी को जो नेक्स्ट है गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं कोई नॉइस नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साउंड नहीं है। कंप्लीट सारी फिटिंग हो चुकी है।